होने वाले थे ना, बाहर से एक बुड्ढे अंकल भागते हैं और उन्होंने ऐसे बोलना शुरू कर दिया मुझे, बेटे गुड़गांव जाएगी, गुड़गांव, अरे गुड़गांव गुड़गांव, अरे निकल जाएगी यार, जल्दी बताओ, गुड़गांव गुड़गांव। मैं हाँ यार, ट्रेन नोएडा जा रही थी। वो अंकल ने इतना प्रेशर बनाया, मैं मना ही नहीं कर पाया उनको। मैंने कहा इनको 2 घंटा उल्टा भेज देते हैं, ठीक है। इनको मना किया, यहीं हार्ट अटैक है, यहीं मरवरा जाएंगे ये, क्योंकि रिजेक्शन सह नहीं पाएंगे जिस तरह का एटीट्यूड मुझे दिखा रहे हैं अंकल। ना सुनने के मूड में आए नहीं थे वो अंकल। वो थोड़ा और गुड़गांव गुड़गांव करते ना, लोगों ने निकल जाता, अंकल नोएडा जा रही है पर आप ले जाओ गुड़गांव यार, आपका कष्ट नहीं देखा यार आपसे, प्लीज इतना प्रेशर मत डालो यार। लाइक उस टाइम वो कुछ भी बोलते मैं हाँ बोल देता है यार। सुनो मेरी बेटी शादी करोगे, मांग ली क्या, मांग ली, हाँ अंकल। शनि मेरा भी भारी है, दोनों मिलके मनुष्यत फैलाएंगे।